मेरा भी बचपन बीता था मित्रों अपने गांव में, जरा सुनो तो बतलाता हूँ यादें आज तमाम में। जरा सुनो तो बतलाता हूँ यादें आज तमाम में। कुछ पक्के घर कुछ कच्चे घर छान झोंपड़ी वाले थे, लेकिन लिपे पुते घर लगते प्यारे और निराले थे। लेकिन लिपे पुते घर लगते प्यारे और निराले थे। जी हाँ दोस्तों, वो प्यारे लगते थे, निराले लगते थे, कच्चे लिपे पुते घर। उन दिनों गाँवों के अंदर बड़ा आनंद आता था। हमारा बचपन उस गांव में बीता, जहाँ के गांव का वातावरण आज भी जब हम याद करते हैं तो हमें लगता है कि काश वो बचपन और वो ग्राम्य जीवन हमें दोबारा से मिले। यद्यपि वो जीवन बड़ा कठिन होता था, लेकिन दोस्तों होता बड़ा सरल था, बड़ा सहज था, बड़ा आनंददायक था। वो चीज़ आज हमारे जीवन में नहीं है। तो दोस्तों आइए आज हम और आप पीछे चलते हैं अपने बचपन में, अपने गांव के दिनों में। तो दोस्तों आइए सुनिए मेरा ये अनुभव इस गीत के माध्यम से। मेरा भी बचपन बीता था मित्रों अपने गांव में, जरा सुनो तो बतलाता हूँ यादें आज तमाम में। कुछ पक्के घर कुछ कच्चे घर छान झोंपड़ी वाले थे, लेकिन लिपे पुते घर लगते प्यारे और निराले थे। लेकिन लिपे पुते घर लगते प्यारे और निराले थे। चारों ओर खेत हरियाली, वृक्ष नीम और पीपल के, कोनों पर तालाब और कुएं थे साधन जल के। चारों ओर खेत हरियाली, वृक्ष नीम और पीपल के, कोनों पर तालाब कुएं थे और यही थे साधन जल के। कोनों पर तालाब और कुएं थे साधन जल के। घुटुअन घुटुअन रेत गाँव के दगड़ों में तब होता था। घुटुअन घुटुअन रेत गाँव के दगड़ों में तब होता था। ग्रीष्म काल में उस पर चलने में सबका मन रोता था। ग्रीष्म काल में उस पर चलने में सबका मन रोता था। पैर जलते थे दोस्तों, इतना रेत होता था दगड़ों में। आज आपको सुनकर होगा मित्रों बड़ा अचंभा, और दूर दूर तक नहीं दिखता था बिजली का खंभा। दूर दूर तक नहीं दिखता था बिजली का खंभा। दिन कर जाते जाते मानो एक मजाक कर जाता था। दिन कर जाते जाते मानो एक मजाक कर जाता था। गांव गली घर घर के अंदर अंधकार भर जाता था। गांव गली घर घर के अंदर अंधकार भर जाता था। अंधकार हर रोज उजाले को यूं ही छलता था, लेकिन उससे टक्कर लेने नन्हा दीपक जलता था। लेकिन उससे टक्कर लेने नन्हा दीप मचलता था। तेल और बाती से पूरित दीपक घर घर जलते थे। तेल और बाती से पूरित दीपक घर घर जलते थे। इनके साये में कुछ कीड़े और पतंगे पलते थे। खूब पतंग और कीड़े आया करते थे उन दीपकों के ऊपर। ये आते थे इसे बुझाने, किंतु स्वयं जल जाते थे। वो पतंगे इसे बुझाने के लिए आते थे दीपक को, लेकिन होता उल्टा था कि वो स्वयं जल जाते थे। ये आते थे इसे बुझाने, किंतु स्वयं जल जाते थे। आसानी से आंधी तूफान इनको बुझा न पाते थे। आसानी से आंधी तूफान इनको बुझा न पाते थे। बड़ा साहसी होते थे वो नन्हे नन्हे दीपक। आंधियों में और तूफानों में भी टिमटिमाते रहते थे और घर में उजाला देते रहते थे दोस्तों। जेठ मास की भीषण गर्मी मुझको बहुत रुलाती थी। मैं सोता था अम्मा बैठी सिर पर बिजन डुलाती थी। मैं सोता था अम्मा बैठी सिर पर बिजन डुलाती थी। बिछा खाट वृक्षों के नीचे लोग बैठ बतियाते थे। बिछा खाट वृक्षों के नीचे लोग बैठ बतियाते थे। हंसते गाते सोते जगते यूं ही वक्त बिताते थे। सोते हंसते गाते सोते जगते यूं ही वक्त बिताते थे। मिट्टी के मटके का शीतल जल ही प्यास बुझाता था। भरी दोपहरी कुएं पर नहाने में आनंद आता था। भरी दोपहरी कुएं पर नहाने में आनंद आता था। मिट्टी के मटके का जल उस समय एसी के जल से भी अच्छा लगता था। एसी की तो
हम कल्पना भी नहीं कर सकते थे उस समय दोस्तों। हमारे लिए गाँवों में तो वही एसी आज भी है। और दोस्तों भरी दोपहरी जब नहाने जाते थे जून के महीने में भी, तो फुरफुरी आ जाती थी, बड़ा ठंडा जल होता था कुएं का। घड़ी रेडियो साइकिल तब शादी में मांगे जाते थे। शादी में साहब दे दियो, घड़ी दे दियो, साइकिल दे दियो, एक रेडियो दे दियो, ये दहेज की मांग होती थी उन दिनों। घड़ी रेडियो साइकिल तब शादी में मांगे जाते थे, और जिसको मिलती तीन चीज़ चीज़ वो दूल्हे धनी कहाते थे। घड़ी रेडियो साइकिल तब शादी में मांगे जाते थे, जिसको मिलती तीन चीज़ वो दूल्हे धनी कहाते थे। होता था उल्लास उन दिनों, अद्भुत पर्व मनाने का, इंतज़ार करते रहते थे त्योहारों के आने का। इंतज़ार करते रहते थे त्योहारों के आने का। पीली माटी गोबर से जब आंगन लीपे जाते थे, पीली माटी गोबर से जब आंगन लीपे जाते थे, कोई पर्व पास में है घर लिपे पुते बतलाते थे। मालूम पड़ जाता था कि घर लिपे पुते दिख जाते थे तो कब कोई त्यौहार आने वाला है दोस्तों। पीली माटी गोबर से जब आंगन लीपे जाते थे, कोई पर्व पास में है घर लिपे पुते बतलाते थे। दिवाली पर खील बतासे झोली भर भर खाते थे, पुआ पूड़ी खीर कचौड़ी खाते नहीं अघाते थे। पुआ पूड़ी खीर कचौड़ी खाते नहीं अघाते थे। अंधेरे को दूर भगाने घर घर दीपक जलते थे, प्यारी फुलझड़ियाँ जलती थीं, खूब पटाखे चलते थे। हर्षोल्लास पर्व होली का फागुन लेकर आता था, पूरे माह जश्न होली का पूरा गांव मनाता था। फागुन लगते ही गाँवों में होली का वातावरण प्रारंभ हो जाता था। होली रख दी जाती थी और पूरे महीने होली का पर्व मनाया जाता था दोस्तों। हर्षोल्लास पर्व होली का फागुन लेकर आता था, पूरे माह जश्न होली का पूरा गांव मनाता था। फसलें लहराती खेतों में देख जिया हर्षाता था, इसी हर्ष में हर किसान का मन होली बन जाता था। इसी हर्ष में हर किसान का मन होली बन जाता था। उधर लहराती थी फसलें खेतों में और उधर उसका मन आनंदित होकर के होली बन जाता था किसान का मन। गा गा कर रसिया होली के ढोलक ढोल बजाते थे, गा गा कर रसिया होली के ढोलक ढोल बजाते थे। पीछे भक्ति सुंदरियों के डंडे लाठी खाते थे, पीछे भक्ति सुंदरियों के डंडे लाठी खाते थे। कहीं चकाचक भंग छानते खूब उड़ाते रंग अबीर, कहीं उड़ाते धूल एक दूजे से मिलने हुए अधीर। जला डालते मिलजुल होली भून अन्न की बाली, और बांटा करते घर घर जाकर होली की खुशहाली। बांटा करते घर घर जाकर होली की खुशहाली। रंग बिरंगे लिपे पुते चेहरे पहचानन आते थे, क्या कहने थे उस होली के हम दीवाने कहलाते थे। क्या कहने थे होली के हम दीवाने कहलाते थे। सावन मास सुहाना मौसम रिमझिम बारिश वाला, सावन मास सुहाना मौसम रिमझिम बारिश वाला। बहनों ने वृक्षों की डाली डाली झूला डाला, सखी सहेली एकत्रित हों झूले पेंग बढ़ाएं। आया सावन मास झूम के गीत मल्हारें गाएं। नाते रिश्तेदार उन दिनों बूरा खाने आते थे। ब्रज क्षेत्र में खास तरह से ये परंपरा थी कि लोग बूरा खाने आते थे और साथ में घेवर लाते थे, फल भी लाते थे। ये चलता था जब पहली शादियां होती थी तो उस समय खास त्यौहार पर ये रक्षाबंधन पर हमारे यहाँ बूरे खाने की प्रथा होती थी, बहुत चलती थी। तो नाते रिश्तेदार उन दिनों बूरा खाने आते थे, क्या कहने थे बूरे के संग घेवर भी वे लाते थे। पकवानों के संग सिवैयाँ खाकर हम हर्षाते थे, अपनी बहनों से हाथों में राखी भी बंधवाते थे। अपनी बहनों से हाथों में राखी भी बंधवाते थे। अद्भुत धागा राखी का वह प्रेम प्रतीक दिखाता था, भाई रक्षक हो भगिनी का
यही सीख सिखलाता था। भाई रक्षक हो भगिनी का, यही सीख सिखलाता था। और धागा प्रेम का प्रतीक और भाई के द्वारा बहन की रक्षा का संकल्प होता था वो धागा। खैर वो परंपरा आज भी है, लेकिन उन दिनों ज़्यादा कुछ महत्व होता था। बरसा रे तुम्हें यूँ तो बरसा, सबके मन को भाती थी। बरसा रे तुम्हें यूँ तो बरसा, सबके मन को भाती थी। लेकिन जब ज़्यादा होती थी बड़ी मुसीबत आती थी। लेकिन जब ज़्यादा होती थी बड़ी मुसीबत आती थी। ताल तलैया उमड़ उमड़ कर सीमा तोड़े जाते थे। साथ गरीबों का कच्चे घर गिर गिर छोड़े जाते थे। साथ गरीबों का कच्चे घर गिर गिर छोड़े जाते थे। रात भयानक काली काली, काली काली घटा गिरी। तीव्र गर्जना बिजली चमके, लगता था ये गिरी गिरी। तीव्र गर्जना बिजली चमके, लगता था ये गिरी गिरी। बड़ा डर लगता था उन दिनों दोस्तों। जिस छप्पर में मैं सोता था, जिस छप्पर में मैं सोता था, वह भी टप टप करता था। खटिया इधर उधर करता था, भीगन जाऊं डरता था। खटिया इधर उधर करता था, भीगन जाऊं डरता था। दोस्तों यही होता था। छप्पर के नीचे जब सो जाते थे और रात को अचानक बारिश आ जाती थी तो मालूम पड़ता था कि कहीं इधर से टपक रहा है, कहीं उधर से टपक रहा है और भीग रहे हैं। तो कभी खटिया इधर को, कभी उधर को, जिधर लगे कि यहाँ बूंद नहीं आएंगी, टपका नहीं आएगा, तो टपके का बड़ा डर रहता था दोस्तों उन दिनों। तो घर आंगन और गली गली कीचड़ में लिपटे रहते थे। घर आंगन और गली गली कीचड़ में लिपटे रहते थे। उन दिनों खरंजा नहीं होते थे दोस्तों गाँवों में, कच्ची गलियां होती थी, रेत भरे दगड़े होते थे और जब पानी भर जाता तो कीचड़ हो जाती थी उनमें। घर आंगन और गली गली कीचड़ में लिपटे रहते थे। लगातार बारिश होती थी, बड़ी मुसीबत सहते थे। लगातार बारिश होती थी, बड़ी मुसीबत सहते थे। निस्संदेह बरसात के मौसम में ग्रामीण जीवन जो है बड़ा दुखदायी हो जाता था उन दिनों कि सूखे उपले सूखी लकड़ी भी मुश्किल से जलते थे, क्योंकि उन दिनों गैस नहीं होती थी दोस्तों, और खाना बनाने के लिए उपले और लकड़ियाँ यही काम आती थी। तो जब वो भीग जाती थी तो फिर समझ लो कि कितना दुर्लभ हो जाता था खाना बनाना। सूखे उपले सूखी लकड़ी भी मुश्किल से जलते थे। चूल्हे भी कुछ रूठे रूठे केवल धुआं उगलते थे। चूल्हे भी कुछ रूठे रूठे केवल धुआं उगलते थे। बड़ी मुसीबत होती थी तब चूल्हे को सुलगाने में। बड़ी मुसीबत होती थी तब चूल्हे को सुलगाने में। बड़ा कष्ट होता था माँ को रोटी दाल पकाने में। बड़ा कष्ट होता था माँ को रोटी दाल पकाने में। सचमुच दोस्तों, फूंकते फूंकते चूल्हा को मेरी माँ की आंखों में भी धुआं जाता था और आंसू आ जाते थे दोस्तों, मुझे अच्छी तरह याद है। तो बड़ा कष्टमय जीवन हो जाता था बरसात के दिनों में। बड़ी मुसीबत होती थी तब चूल्हे को सुलगाने में। बड़ा कष्ट होता था माँ को रोटी दाल पकाने में। सचमुच तब गाँवों का जीवन बड़ा कठोर दिखाता था। सचमुच तब गाँवों का जीवन बड़ा कठोर दिखाता था। फिर भी गाँव हमारा हमको तन मन धन से भाता था। फिर भी गाँव हमारा हमको तन मन धन से भाता था। फिर भी गाँव हमारा हमको तन मन धन से भाता था। जी हाँ दोस्तों, जननी जन्म भूमि से स्वर्गादप गरियसी। आदमी का बड़ा लगाव होता है जहाँ वो पैदा होता है। दोस्तों ग्राम्य जीवन बाकी बड़ा सरल सादगी भरा और आज भी पर्यावरण से रहित, पर्यावरण प्रदूषण से रहित गांव का स्वच्छ वातावरण आज भी हमें गांवों की ओर जाने को विवश करता है, आकर्षित करता है। दोस्तों ये था मेरे बचपन का गीत और कुछ गांव की यादें। दोस्तों अगर आपको पसंद आई हो तो कृपया लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।